पफिन एक छोटी सी चिड़िया है, लेकिन यह एक बहुत ही खास समुद्री चिड़िया होती है। यह अक्सर नॉर्थ अटलांटिक महासागर के ठंडे इलाकों में पाई जाती है। इसकी पहचान इसकी रंग बिरंगी चोंच से होती है, जो केवल ब्रीडिंग टाइम में इतनी चमकदार होती है। पफिन हवा में 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ सकती है और ये अपने पंखों को बहुत तेजी से फड़फड़ाती है, लगभग 400 बार 1 मिनट में। ये सिर्फ उड़ती ही नहीं है, बल्कि पानी के अंदर भी तैर सकती है। यह अपने पंखों का इस्तेमाल करके पानी में मछलियों का शिकार करती है। एक बार में यह अपनी चोंच में 10 से ज्यादा मछली पकड़कर ला सकती है। पफिन देखने में चाहे साधारण लगे, लेकिन यह एक समझदार और ताकतवर चिड़िया है, जो समुद्र की कठिन परिस्थितियों में भी जीना जानती है।